हेलो गाइस, वेलकम टू सर्किट इफेक्ट। तो हमारा ये है यूट्यूब का शॉर्ट वीडियो में सिर्फ मैं आपको इस चीज़ बता रहा हूँ। अगर इस पंखे के बारे में कुछ जानकारी आपको चाहिए तो इस वीडियो में कमेंट करें। इसका जो भी कनेक्शन है, वायर कनेक्शन है, कोयल कनेक्शन है, स्विच का कनेक्शन है और बहुत सारा टाइप का स्विच का कनेक्शन होता है। तो सारे कनेक्शन का मैं एक वीडियो बना के आपको दिखाऊँगा थ्योरेटिकली, और रिपेयर करके भी कुछ टिप्स भी बताऊँगा। तो अगर आप इस चैनल पे नया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। अगर ज़्यादा कमेंट आता है तो इस पंखा का जो भी रिलेटेड वीडियो है इस साल आपको पूरा देखने को मिलेगा फ्रेंड। तो हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड, आगे इस नेक्स्ट वीडियो में आपको इसका पूरा कंप्लीट वीडियो बना के दिखाऊँगा।